मोड़ने पे क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड क्यों आता है? तो चलिए इसे समझते हैं। देखो, हमारे फिंगर मूवमेंट इजीली हो इसीलिए इसके अंदर एक लिक्विड जेल होता है, जिसे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में साइनोवियल फ्लूइड भी बोलते हैं। ये हमारे फिंगर मूवमेंट को इजीली करता है और लुब्रिकेशन का भी काम करता है। तो जब हम लोग फिंगर मूवमेंट करते हैं तब इसकी वजह से जॉइंट स्पेस एक्सपांड हो जाती है। जॉइंट स्पेस एक्सपांड होने की वजह से प्रेशर रिड्यूस हो जाता है। तो हमारे साइनोवियल फ्लूइड में अवेलेबल गैसेस जैसे नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, ये प्रेशर रिड्यूस होने की वजह से गैस बबल बना देती है। तो जब भी हम लोग मूवमेंट करते हैं तब ये गैस बबल कोलैप्स हो जाते हैं, तो जिसकी वजह से क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड आता है। और अगर हम लोगों ने तुरंत वापस से फिंगर मोड़ने की कोशिश की तब क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड नहीं आता, क्योंकि उसे वापस से बनने में 15 से 20 मिनट लगते हैं।